तो दोस्तों ये मिक्सर ग्राइंडर का जो है कप है दोस्तों, ये जो छोटा सॉकेट है और इसमें हम शेक बनाने के लिए होता है दोस्तों, ये छोटा सा शेक बनाने के लिए। नॉर्मल अगर थोड़ा सा आपको शेक बनाना है तो आप इसमें बना सकते हो, ये थोड़ा वो चटनी पीसना है तो आप इसमें पीस सकते हो। तो दोस्तों ये मिक्सर ग्राइंडर का जार है और ये हैंड ब्लेंडर की तरह होता है, छोटा सा है। तो दोस्तों इसका ब्लेड टूट चुका है, हम इसका ब्लेड चेंज करेंगे और मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये जार ऐसा होता है हमारा मिक्सी का। तो आपने ऐसा जार भी देखा होगा दोस्तों, ये बहुत ही छोटा साइज में होता है, बस शेक के लिए ओनली होता है। तो दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद दोस्तों।